फ्रेंड हमारी फ़िटिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो इस फिटिंग के साथ साथ अभी हम गीज़र लगा रहे हैं। अभी मेरा एक हाथ है, दूसरे हाथ से मैंने मोबाइल पकड़ा हुआ है। ओहो देखिए वो दिन ना दो बंदा ना हो तो वीडियो सही नहीं बनती। लेकिन कई गल नहीं, मैं मिस्त्रियों से एक हाथ नाल वीडियो बना सा, एक हाथ नाल काम भी कर सा। चलें जी। जी फ्रेंड, हमारा एक फ्रेंड आ चुके हैं। अब ये हमारी वीडियो देख के इसको लाइक किया करेगा, वरना ये नहीं करेंगे। कैमरा ऑफ करके हम काम नहीं करते, हम वीडियो बनाते हैं। चीज़ लगाने से पहले ये गीज़र इंस्टॉल करने वाले हैं। हम मिस्त्री हैं और प्लम्बर भी हैं।